પશ્ચિમ બંગાળમાં એક મોટી ટ્રેન દુર્ઘટના સર્જાઈ છે દાર્જિલિંગમાં રંગાપાના નજીક રેલવે સ્ટેશન પર કંચનજંગા એક્સપ્રેસ ટ્રેનને માલગાડીએ પાછળથી ટક્કર મારી હતી આ દુર્ઘટનામાં પાંચ લોકોનું મૃત્યુ થયા હોવાના અહેવાલ છે જ્યારે પચીસ થી ત્રીસ લોકો ઘાયલ થયા હોવાનું મનાય છે રેલવે મંત્રી અશ્વિની વૈષ્ણવે જણાવ્યું છે કે રેલવે એનડીઆરએફ અને એસડીઆરએફની ટીમ ઘટના સ્થળ પર પહોંચીને બચાવ કામગીરી શરૂ કરી દીધી છે ઘાયલોને નજીકની હોસ્પિટલમાં ખસેડવામાં આવી રહ્યા છે ये सुबह सात बजे की घटना है मैं मैं फिर से एक बार बता दूं कि सामने न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन स्टेशन में घुसने के कारण ये पहले से एक आउटर में जो रंगापानी स्टेशन के पास है आउटर में सिग्नल के इंतजार में कांचनजंगा एक्सप्रेस को खड़ा किया गया था और उस वक्त पीछे से आ, ये जो मालगाड़ी है ये मालगाड़ी आके तक वहाँ पे जो टक्कर मारा और आ, सबसे भयानक बात यह है कि अभी पता चल रहा है की जो मालगाड़ी की लोगों फैला है वो अंदर ही फंसे हुए हैं और उनका उनको उनको अभी तक रेस्क्यू नहीं किया गया उसकी कि स्थिति में वो है वो समझ में नहीं आ रहा है किसी को पहली बात तो ये है ये दोनों इंफॉर्मेशन मैं देना चाहता था पहली बात दूसरी बात है कि वहां पे जैसे मैं बता रहा था कि इस जगह पे एम्बुलेंस पहुंचाना काफी मुश्किल है इस जगह पे बाकी रेस्क्यू ऑपरेटर्स पहुंचाना काफी मुश्किल का कर, सामना करना पड़ रहा है तो न्यू जलपाईगुड़ी से रेलवे की लोग भेजा गया है लेकिन साथ ही साथ जो ग, लोकल दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है और बा, बाजू में जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट है दोनों की तरफ से ही रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है रेलवे की मदद के लिए और साथ ही साथ जो नॉर्थ मेडिकल कॉलेज को पूरी तरह से रेडी रखा गया है वहां पे एंबुलेंस भेजा जा रहा है जो जो रास्ता तक एंबुलेंस भेजा जा सकता है उसी रास्ता तक एंबुलेंस भेजकर इंतजार किया जा रहा है